Good morning students, myself S.K. Shukla. I am going to start new topics. एनिमल सेल। प्यारे बच्चों, सेल के बारे में चर्चा कर रहे थे। आपको मैंने बताया था कि प्रोकैरियोटिक सेल्स क्या है, कैसे किसमें पाई जाती है, उसका डायग्राम भी आपको बना के मैंने दिखाया था। आज मैं आपको यूकैरियोटिक सेल्स में एनिमल सेल के बारे में बताएंगे। यूकैरियोटिक सेल बेसिकली 5 माइक्रोन से 100 माइक्रोन मीटर होती है। यहाँ पर एनिमल सेल जो भी जंतु कोशिका होती है, किस प्रकार से होती है, उसके बारे में आप अध्ययन करेंगे और एक जंतु कोशिका का चित्र बनाएंगे। यहाँ पर हम एक सेल बना रहे हैं, एनिमल सेल, जंतु कोशिका। इसके बीच में न्यूक्लियस होता है। इस न्यूक्लियस के चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। इसमें साइटोप्लाज्मिक लिक्विड भरे हुए हैं, जिसे कहते हैं कोशिकीय द्रव्य। और यहाँ पर आप देखेंगे कि माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, लाइसोसोम, यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, इसके चारों तरफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिखाई देते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें जो है सेल के अंदर ये चुकड़ी है, इसे कहते हैं बाहरी जो झिल्ली होती है, इसे कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये है आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसे कहते हैं कोशिकीय झिल्ली। इसके अंदर जो द्रव्य भरा हुआ है इसको कहते हैं कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्मिक लिक्विड। साइटोप्लाज्मिक लिक्विड कोशिकीय द्रव्य कहते हैं। इसे कहते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ये आपका है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, कोशिकीय झिल्ली है। ये जो आपका है न्यूक्लियस है, इसे न्यूक्लियस कहते हैं। ये जो है इसको कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। ये माइटोकॉन्ड्रिया है। ये जो आपका है इसे कहते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसके अंदर आप देख रहे हैं छोटी छोटी यहाँ पर सेल्स दिखाई देती है इस प्रकार से, इसे कहते हैं लाइसोसोम। लाइसोसोम्स ये आपका है एनिमल सेल, इसे कहते हैं जंतु कोशिका। ये आपके जंतु कोशिका का स्वच्छ नामांकित चित्र है। यह परीक्षा में एग्जामिनेशन में आपके कैसा पूछा जाता है कि आप किसी भी एनिमल सेल को बनाइए और उसके फिगर को दर्शाइए। और आप सबसे पहले किसी भी एनिमल सेल की रचना करते समय आप देखेंगे उसके चारों तरफ एक झिल्ली पाई जाती है, एक लेयर पाई जाती है, उसको कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन या कोशिकीय झिल्ली, जो इसके चारों तरफ पाई जाती है। इस झिल्ली के अंदर एक द्रव्य भरा होता है, एक लिक्विड भरा होता है, जिसे कहते हैं साइटोप्लाज्मिक लिक्विड या साइटोप्लाज्म। और इसके अंदर, इसके बीच में एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, जिसके अंदर न्यूक्लियस उपस्थित होता है। बीच के ये पोर्शन जो आप देख रहे हैं इसे न्यूक्लियस कहते हैं। और इस न्यूक्लियस की चारों तरफ जो लेयर होती है उसको कहते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। और इसके यहाँ पर जिसे कहते हैं पावर हाउस ऑफ द सेल, यहाँ पर आप देख रहे हैं माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, इसमें एनर्जी संचित रहती है, ऊर्जा संचित रहती है इन द फॉर्म ऑफ एटीपी, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में। इसलिए यहाँ पर हम कहते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया इज ए पावर हाउस ऑफ द सेल। यह कोशिका का पावर हाउस है, इसे विद्युत गृह के नाम से जाना जाता है। ये कोशिका का विद्युत गृह। यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके चारों तरफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी दो प्रकार के होते हैं, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यहाँ पर फिर उसका ऊपर आप ऊपर की तरफ आप देख रहे हैं, ये दिखाई देता है मैको लाइक स्ट्रक्चर, जिसको हम कहते हैं लाइसोसोम। लाइसोसोम यहाँ पर है। उसके बाद इसमें प्रोटीन सिंथेसिस जो करता है, यहाँ पर है, जो प्रोटीन को सिंथेसिस करता है उसको कहते हैं राइबोसोम्स। राइबोसोम्स का मुख्य कार्य होता है प्रोटीन का संश्लेषण करना, प्रोटीन का सिंथेसिस करना। तो ये राइबोसोम जो होता है ये करता क्या है, सिंथेसिस ऑफ द प्रोटीन। दिस इज वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इन द पॉइंट ऑफ एग्जामिनेशन। एग्जामिनेशन के लिए ये जो टॉपिक्स आपको जो बताया जा रहा है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कि एनिमल सेल का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए, तो आप लोग उसको बना नहीं पाते। तो यहाँ पर आप इसको ध्यान से देखिए और इसको कॉपी पे बनाने का
पूरी तरह से प्रयास करिए और इसके क्या क्या फंक्शन होते हैं इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक में आपको बताएंगे कि प्रत्येक के अलग अलग क्या कार्य होते हैं। आज हमने जंतु कोशिका का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाने के लिए आपको दिया है प्यारे बच्चों। तो आपका आज का होमवर्क है कि आप जंतु कोशिका का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाते हुए अपनी कॉपी पर इसके सभी अंगों को दर्शित करिए। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक्स जो है आपका आगे के लेक्चर में बताया जाएगा। थैंक यू।